90.1 एंड आईएसटी 90.2 दोनों एनर्जी का बारे में जो बात करेगा, लेकिन तो कुछ डिफरेंस हो जाता है। मतलब 90.1 क्या है, एनर्जी स्टैंडर्ड फॉर साइट एंड बिल्डिंग, एक्सेप्ट लो राइज रेजिडेंशियल बिल्डिंग को छोड़ के सब कुछ 90.1 में जो एनर्जी स्टैंडर्ड है वो। फिर 90.2 क्या है, जो एनर्जी एफिशिएंट डिजाइन ऑफ लो राइज रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए वो 90.2, ठीक है ना। लो राइज बिल्डिंग के लिए 90.2 एंड लो राइज बिल्डिंग छोड़ के दूसरा कुछ बिल्डिंग है उसके लिए 90.1। फिर 189.1 का बारे में आएंगे। 189.1 जो डिस्क्राइब करता है, क्या बात करता है, वो क्या है, जो स्टैंडर्ड फॉर दी 189.1 इज a standard for the design for the high performance grade building except low rise residential building।